निर्दयी जंगल की धूप में एक टोपी बेचने वाला रंगीन टोपियों से भरी टोकरी से दबा हुआ घने झाड़ झंखाड़ से गुजरता है। थकान उसके चेहरे पर अंकित थी। वह एक विशाल पेड़ के व्यापक छत्र के नीचे शरण चाहता है। हवा नमी से भरी हुई थी और अदृश्य कीड़ों की भिन भिनाहट थी। एक थके हुए आह के साथ वह भारी टोकरी को धरती पर रखता है और जंगल में गूंजता हुआ धीमा सा शोर होता है। वह नींद के लालच में आत्मसमर्पण कर देता है। उसका थका हुआ शरीर अंततः धब्बेदार छाया में आराम पाता है, जो जंगल की चौकस आंखों से अनजान है। एक धूप से सराबोर पेड़ की शाखाओं में बंदरों का एक दल गहरी दिलचस्पी से देख रहा है, क्योंकि एक टोपी बेचने वाला नीचे सो रहा है। अपनी आंखों में शरारत भरी चमक के साथ बंदर अपनी मौन वंश की शुरुआत करते हैं। फुर्तीले और तेज, एक एक करके वे निर्दोष विक्रेता की टोकरी से रंगीन टोपियां चुराते हैं। उनकी फुर्तीली उंगलियां आश्चर्यजनक निपुणता से काम करती हैं। चमकीले रंगों की एक जीवंत सरणी में सजे बंदर गर्व से अपने नए हेडवियर का प्रदर्शन करते हैं, जो एक सन की तमाशा में बदल जाते हैं। एक आनंदमय कोलाहल फूट पड़ता है, क्योंकि बंदर कूदते और खेलते हैं। उनकी चंचल हरकतें शांत जंगल की पृष्ठभूमि के खिलाफ बैरोकटोक खुशी का एक स्पष्ट चित्र चित्रित करती हैं। घने जंगल के चंदवा से सूरज की रोशनी छनकर आती है। जैसे ही टोपी बेचने वाला झटके से जागता है, दिशाहीन और अकेला, घबराहट छा जाती है, क्योंकि उसे एहसास होता है कि उसके कीमती कैप्स गायब हैं, नम हवा में गायब हो गए हैं। वह ऊपर की ओर देखता है। उसकी निगाह शरारती बंदरों की ओर खींची जाती है, जो ऊपर की शाखाओं में उछल कूद कर रहे हैं। प्रत्येक बंदर एक चुराया हुआ टोपी पहनता है, जो उसकी दुर्भाग्य का एक जीवंत उपहास है, जो टोपी बेचने वाले के चेहरे पर गहरी निराशा उकेरता है। क्षण भर के लिए हारने के बावजूद उसके आंखों में दृढ़ संकल्प की एक चिंगारी जलती है। एक विचार नम जंगल की हवा में आकार लेने लगता है। हरे भरे जंगल के हृदय में टोपी बेचने वाला अपनी टोपी हटाता है। उसकी आंखों में शरारती चमक। वह नाटकीय ढंग से टोपी को जमीन पर फेंकता है, जो जीवंत जंगल में एक चंचल चुनौती शुरू करता है। नकल करने में तेज बंदर अपनी चुराई हुई टोपियों से जमीन को नहलाते हैं, जिससे एक रंगीन अराजकता फैल जाती है। टोपी बेचने वाला चंचल दृश्य पर विजयी आनंद से मुस्कुराता है। धन्यवाद बंदर भाइयों।